जय नेगोशिया। आज दोपहर में हमको बहुत तेज़ बुखार आ गया था, जिससे कि सिर भी दर्द दे रहा था और हाथ पैर बहुत तेज़ बुखार था, जिससे कि हम नेगोशिया ग्लोबल में जुड़े हैं। आयुर्वेदिक है पूरी कंपनी, जिससे कि उसका हमने कफ सिरप लिया, इसका एक ढक्कन और पंच तुलसी, इन दोनों को मैंने एक ढक्कन कफ सिरप लिया और 2 बूंद इसके लिए तो पंच तुलसी की, और मैंने पी ली। तो अभी 1.5-2 घंटे में मेरा बुखार उतर गया अच्छे से। जय जय नेगोशिया। थैंक यू।